अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाई? खैरियत? ठीक ठाक। ये पहले मैंने मूंगी का मिस्सा डाला, फिर सैलेड डाला, फिर जो है ना खल भिगो के रखी हुई थी वो डाल दिए। अब इसको मिक्स करके रख देंगे। अभी बस ये बकरियां बाहर चरने गई हुई हैं, अभी फिर बकरियां आ जाएंगी, फिर ये इसका खाएंगे, फिर इसमें वक्त मगरिब हो जाएगा, बस फिर आराम से सोए रहेंगी, सारी रात खाते रहेंगी इसको और चलते रहेंगे।